हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आशा करते हैं कि आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं बेनाड्रिल कॉफ सिरप के बारे में, जो कि यह खांसी से रिलेटेड ये सिरप है। दोस्तों, अगर आपके गले में खांसी हो या खराश जैसे टाइप के लगे या छालापन जैसे महसूस हो, तो दोस्तों इस बेनाड्रिल का आप उपयोग कर सकते हैं। और इस पे देख सकते हैं कि लिखा भी है यहाँ। और यहाँ पे देख सकते हैं आप, लिखा भी है खांसी, सर्दी और गले में खराश, इतने सारे चीज़ों को लेकर ये दवाई बनाई गई है। इतनी सारी चीज़ों के लिए ये दवाई बनाई गई है और ये दवाई बहुत ही खांसी में बेहतरीन काम करता है। और दोस्तों, इसकी प्राइस की आप बात करेंगे तो इसका 141 रुपये प्राइस हो गया है अब। और दोस्तों, इसके डोज के बारे में बात करें तो अगर 16 से ऊपर हो या 16 से ऊपर हो तो इससे 10 ml दिया जा सकता है, और 16 से नीचे हो तो 5 ml दिया जा सकता है। और बात करेंगे कि दोस्तों बात करें कि ये दोस्तों खांसी में बहुत ज़्यादा काम करता है और जल्दी काम करता है। अगर आप चाहते हैं कि हम जल्द से जल्द ठीक हो जाए तो ये बहुत जल्द काम करता है और बेहतरीन से बेहतरीन दवाई है ये। इसका जो भी है, नाक बंद हो जाए उसमें भी काम करता है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि लिखा हुआ है। और इस दवा को लेने से पहले एक बार अपने नज़दीकी डॉक्टर से सलाह ज़रूर लें।